नमस्कार, स्वागत है आपका स्टार न्यूज प्लस पर। आपके साथ में प्रीता चौहान। आइए अब हम आपको दिखाते हैं आज की बड़ी खबरें। स्टार न्यूज प्लस पर बनी रहिए आप मेरे साथ। ऐसी ही बड़ी खबरों को जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद। चारधाम यात्रा को लेकर रेलवे बोर्ड सलाहकार समिति सदस्य पूजा नंदा ने किया रेलवे स्टेशन पर अधिकारियों से वार्ता कर व्यवस्थाओं का जायजा लिया। आगामी चारधाम यात्रा और गर्मियों की छुट्टियों को ध्यान में रखते हुए रेलवे बोर्ड सलाहकार समिति की सदस्य श्रीमती पूजा नंदा ने आज रुड़की रेलवे स्टेशन का निरीक्षण कर यात्रियों की सुविधाओं और व्यवस्थाओं का जायजा लिया। उन्होंने रेलवे अधिकारियों से मुलाकात कर यात्रा के दौरान यात्रियों को उपलब्ध कराई जा रही सुविधाओं, स्वच्छता, सुरक्षा और विशेष ट्रेनों के संचालन की विस्तृत जानकारी प्राप्त की। निरीक्षण के दौरान श्रीमती पूजा नंदा ने यात्रियों की आवाजाही, प्लेटफॉर्म पर मौजूद शौचालयों, पेयजल, हेल्प डेस्क तथा टिकट काउंटरों की व्यवस्था का गहन निरीक्षण किया। उन्होंने कहा कि चारधाम यात्रा में बड़ी संख्या में श्रद्धालु देश के विभिन्न कोनों से उत्तराखंड आते हैं। ऐसे में रेलवे स्टेशन की व्यवस्थाएं सुदृढ़ एवं सुचारू होनी चाहिए। यात्रियों की सुविधा के लिए चलाई जा रही समर स्पेशल ट्रेनों की स्थिति और उनके संचालन की नियमित निगरानी की आवश्यकता है। देखिए स्टार न्यूज प्लस के लिए उत्तराखंड की रुड़की से एमडी चौधरी पूजा रानी की ये रिपोर्ट।